क्या आपको पता है कि फायर हॉक ऐसा पक्षी है जो जंगल में आग लगा देता है। अगर कहीं जंगल के आसपास थोड़ी सी भी आग दिख जाए तो ये सूखी लकड़ियों की मदद से उस आग को फैला देता है। ये ऐसा इसलिए करता है क्योंकि आग लगने से छोटे जीव जंतु अपने अपने बिलों से घरों से बाहर निकल जाते हैं और फायर हॉक उनका शिकार कर लेता है। नंबर 2, पपीहा एक ऐसा पक्षी है जो बारिश का ही पानी पीता है। अगर बारिश ना हो तो ये प्यासा ही रहता है, लेकिन कहीं और से पानी नहीं पीता। इस पक्षी को चातक नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है अगर इसे साफ पानी की झील में भी डाल दो तो भी ये पानी नहीं पिएगा, बल्कि अपनी चोंच को बंद कर लेगा। नंबर 3, क्या आप जानते हैं कि हंस ही एक ऐसा पक्षी है जो दूध में से पानी को अलग कर सकता है। वैसे क्या आपने कभी हंस को असलियत में देखा है? कमेंट करके जरूर बताएं।